आज के इस वीडियो में हम समझेंगे विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखा गया एक पोयम द सॉलिटरी रीपर। तो चलिए शुरू करते हैं। बिहोल्ड हर सिंगल इन द फील्ड योन सॉलिटरी हाईलैंड लास, रीपिंग एंड सिंगिंग बाय हरसेल्फ, स्टॉप हियर और जेंटली पास। इन लाइनों से हमें विलियम वर्ड्सवर्थ यह कहना चाहते हैं कि उस लड़की को देखो जो अपने फसल काट रही है और अपने में ही मग्न है गाना गाने में। उसके गीत में एक अलग सा ही दुख है और जो कोई भी यहाँ से गुजर रहा है उनसे कहते हैं कि या तो रुक करके उसके गाने को सुन लो या तो फिर चुपचाप से यहाँ से गुजर जाओ। अलोन शी कट्स एंड बाइंड्स द ग्रेन एंड सिंग्स अ मेलंकली स्ट्रेन। वह अकेले ही फसल काट कर उसे इकट्ठा कर रही है और दुख से भरे एक गीत गा रही है। यहाँ पर पोएट उसके सॉन्ग से इतने ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड हो जाते हैं कि वो कहते हैं, ओ लिसन फॉर द वेल प्रोफाउंड इज ओवरफ्लोइंग विद द साउंड। सुनो उसके गीत जो कि पूरी की पूरी घाटी में फैल चुकी है, गूंज रही है। अब सेकंड स्टैंजा में विलियम वर्ड्सवर्थ उस गाती हुई लड़की को एक नाइटिंगेल और एक कोयल बर्ड से कंपेयर करते हैं और कहते हैं, नो नाइटिंगेल डिड एवर चांट more welcome notes to weary bands of travelers in some shady haunts among Arabian sands। यहाँ पोएट कहते हैं कि जो गीत वो गा रही है वो एक नाइटिंगेल के द्वारा गाए गए गीत की तुलना में उन थके हुए मुसाफिरों के लिए ज़्यादा वेलकमिंग है। A voice so thrilling never was heard in springtime from the cuckoo bird। उसके गाने की आवाज़ बसंत ऋतु में गा रहे कोयल बर्ड की तुलना में बहुत ही ज़्यादा रोमांचकारी है। ब्रेकिंग द साइलेंस ऑफ द सीज अमंग द फारदेस्ट हेब्रिडीज, जो कि समुद्र की शांति को दूर फैले हेब्राइड्स आइलैंड तक भंग कर रहे हैं। क्योंकि पोएट उस लड़की के सॉन्ग में इतने ज़्यादा खो गए हैं कि वो उसके लैंग्वेज को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं। वह पूछते हैं, विल नो वन टेल मी व्हाट शी सिंग्स। क्या मुझे कोई यह नहीं बताएगा कि वह क्या गा रही है। फिर वो खुद से ही अजम्पशन करने लग जाते हैं और कहते हैं, परहैप्स द प्लेंटिव नंबर्स फ्लो फॉर ओल्ड अनहैप्पी फार ऑफ थिंग्स एंड बैटल्स लॉन्ग अगो। शायद उसके सॉन्ग में इतना दर्द पुरानी चीज़ों से है, अनहैप्पी मोमेंट से है, या तो फिर उन बैटल्स की वजह से है जो कि बहुत समय पहले लड़े गए थे। और इज इट सम मोर हम्बल फेमिलियर मैटर ऑफ टुडे, या तो फिर क्या ये आज के किसी फेमिलियर मैटर पे इतने हम्बल गीत हैं। सम नेचुरल सोरो, लॉस और पेन, किसी प्रकार का प्राकृतिक दुख या किसी को खोने का गम, दैट हैज़ बीन एंड मे बी अगेन, जो कि बीत चुका है या फिर दोबारा हो सकता है। एवर द थीम द मेडन sang as if her song could have no ending, I saw her singing at her work and over the sickle bending। यहाँ पोएट यह कहते हैं कि उस लड़की के गाने का थीम चाहे जो भी हो, लेकिन ऐसा लगता है जैसे उसका सॉन्ग कभी भी ख़त्म नहीं होगा। मैंने उसे काम के वक्त गाते देखा, आई लिसन्ड मोशनलेस एंड स्टिल, और मैंने उसे बिना किसी हलचल के सुना। एंड एज आई माउंट अप द हिल द म्यूजिक इन माई हार्ट आई बोर लॉन्ग आफ्टर इट वॉज हर्ड नो मोर। और जैसे ही मैं अपने रास्ते पर चल पड़ा और जो म्यूज़िक जो मेरे मन और दिल में सुनाई दे रही थी, दूर जाने पर अब वह नहीं सुनाई पड़ रही।